Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Today we are going to tell you about such a canal which is so long that ships are taking an average of 10 hours to cross it. The story of the construction of this canal is very interesting. The name of this canal is the Panama Canal, which is located in Panama, Central America. This canal connects to the Pacific Ocean and the Atlantic Ocean via the Caribbean Sea. This 82 kilometer long canal is one of the major waterways of international trade, from which more than 15,000 small and big ships pass through it every year. वैसे आमतौर पर नहर ज़्यादा लंबे तो होते नहीं हैं, लेकिन आज हम आपको ऐसे नहर के बारे में बताने जा रहे हैं जो इतनी लंबी है कि उसे पार करने में ही जहाज़ों को औसतन 10 घंटे लग जाते हैं। इस नहर के बनने की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है, जिसके बारे में जानकर आपको भी हैरान रह जाएंगे। इस नहर का नाम है पनामा नहर, जो मध्य अमेरिका के पनामा में स्थित है। पनामा एक देश का नाम है। यह नहर प्रशांत महासागर और कैरिबियन सागर होकर अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। 82 किलोमीटर लंबी यह नहर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रमुख जलमार्गों में से एक है, जहां हर साल 15,000 से भी अधिक छोटे बड़े जहाज गुजरते हैं। हालांकि यह नहर जब बनी थी तब यहां से करीबन 1,000 जहाज गुजरा करते थे, लेकिन अब भी 15,000 से भी ज़्यादा गुजरते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि हम अमेरिका के पूर्वी और पश्चिमी तटों के बीच की दूरी इस नहर से होकर गुजरने पर करीब 12,875 किलोमीटर घट जाती है। नहीं तो जहाज़ों को लंबा चक्कर लगाना पड़ता, जिसमें करीब 2 हफ्ते लग जाते, लेकिन अब इस जहाज को दूरी को 10-12 घंटे में ही पूरी कर लेते हैं। You would be surprised to know that the distance between eastern and western coast of America decreased by about 12,875 kilometers when the passing through this canal. Otherwise, the ships would have to take a long detour, which would take about 2 weeks more. But now ships complete this distance in 10 to 12 hours only. By the way, the Panama Canal was conceived in the 15th century itself, but it could not be made due to initial problems. France started building it in year 1881, but due to lack of living space and lack of cleanliness, labor working here starting getting disease, and also due to engineering troubles like machines going bad, stopped work in the between. It is said that the France worked to build it for about 9 years, but during this time around 20,000 people died. Then in the year 1904, the US has started the construction of this canal, and finally in 1914 it completed the work of the canal. It is said that the America had completed the construction of this canal 2 years before the scheduled timing. The construction of this canal is considered to be the largest and the most difficult engineering project in the world. So guys, how did you like this video? Be sure. Guys, if you are new to our Marine Guruji Service channel, then like this video and subscribe to the channel so that you can get update for the upcoming videos. And how did you like to this video? Be sure to comment in the comment box. पनामा नहर मीठे पानी की झील गाटून से होकर गुजरती है, जिसका जल स्तर समुद्र तल से 26 मीटर ऊपर है। ऐसे में यहाँ जहाजी प्रवेशों के लिए 3 लॉक बनाए गए हैं, जिनमें जहाज़ों को पहले प्रवेश कराया जाता है और फिर पानी भरकर उन्हें ऊपर उठाया जाता है ताकि वो इस झील से होकर गुजर सकें। यह दुनिया का अकेला ऐसा जलमार्ग है जहाँ किसी भी जहाज का कप्तान अपने जहाज का नियंत्रण पूरी तरह से पनामा के स्थानीय विशेषज्ञ कप्तान को सौंप देता है। वैसे तो पनामा नहर बनाने के बारे में 15वीं सदी में ही सोच लिया गया था, लेकिन शुरुआती दिक्कतों की वजह से यह नहीं बन पाया। फिर फ्रांस ने साल 1881 में इसे बनाने का काम शुरू किया, लेकिन रहने की जगह नहीं होने और साफ सफाई की कमी के चलते यहाँ काम कर रहे मजदूरों और बीमारियों होने लगी। इंजीनियरिंग की परेशानियाँ जैसे मशीनें खराब होना की वजह से भी फ्रांस ने यह बीच में ही काम बंद कर दिया। कहते हैं कि फ्रांस ने लगभग 9 साल तक इसे बनाने का काम किया, लेकिन इन 9 सालों में इस दौरान यहाँ करीब 20,000 लोगों की मौत हो गई थी। उसके बाद वर्ष 1904 में अमेरिका ने इस नहर को बनाने का काम शुरू किया।
और आखिरकार 1914 में उसने नहर का काम पूरा कर दिया। कहा जाता है कि अमेरिका ने इस नहर को बनाने का काम तय समय से 2 साल पहले ही पूरा कर लिया था। इस नहर को बनाने का काम दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे कठिन इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी पनामा नहर के बारे में कुछ आश्चर्यजनक बातें और उसका इतिहास। तो दोस्तों, आइए चलते हैं, अब डिस्कस करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, और अपने दोस्तों को भी बताएं इस पनामा नहर की जानकारी के बारे में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि कैसा लगा आपको ये हमारा वीडियो, और अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं ये हमें आप कमेंट के द्वारा भी बता सकते हैं। तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा उस टॉपिक पर वीडियो बनाने का।